मेरे आई के आंखों के आंसू बोलते थे मुझे इस दुनिया को इसकी औकात दिखा दे। तो फिर माँ ये देख मैंने क्या कर दिया, मेरे खून से मैंने आसमान भर दिया। तेरा बेटा भी आम इंसान नहीं रहा, तेरे लिए मैंने सीने में ही घर कर दिया। पाठीमध्ये नाय छातीत रवून टाक, हिपहॉपच्या चरणात काळीच ठेवून टाक। मी मेल्यावरती डोळ्यामध्ये पाणी नको आणू, ती तलवार घेऊन दुनियेची आईच होऊन टाक।